हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। और आज हम जा रहे हैं ट्रैक्टर पे, देखिए गाइस। और आए हमारा टैंकर है पीछे। और आज हम जा रहे हैं पुल पे। ओके गाइस, और आपको दिखाएंगे हम पुल पे, क्योंकि ये पुल पे जा रहे हैं और टैंकर का पानी छोड़ना है। उधर पानी भी लगेगा थोड़ा, ये टैंकर लेके जा रहे हैं। पानी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है गाइस, बहुत ज़्यादा। और गाइस आज है सुबह का टाइम। तो हमारा ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। ओके गाइस, मिलते हैं, बाय बाय, टाटा।